Hello students, after parallel pigments, today we will discuss about classification of viruses. So, classification of viruses has been problematic due to following reasons. So, what are the reasons? First reason is their ultra-microscopic size. So, they are ultra-microscopic in size. It is the major region, and the another region is presence of both living and non-living characters, and the third one is no fossil records. So these are the three important reasons. That is why the classification of viruses is a problematic. Ultra microscopic size, presence of both living and non-living characters, and the third one is no fossil records. If we see on the basis of host range. Pathological symptoms, the viruses are categorized into four groups. The first one is plant viruses. It means these are the viruses which infect only plants. They infect only plants. Even क्या करेंगे? Plants को infect करेंगे. And they are subdivided into plant viruses are subdivided into bacterial virus, elder virus, and the third one is fungal virus. Bacterial virus infects only bacteria. After plant viruses, we will discuss about the another type of virus which is known as invertebrate virus. This type of virus only infect the invertebrate animals. The third type of virus is vertebrate virus. They infect only vertebrate animals. And the fourth one is dual host virus. Dual host viruses are the virus which infect two different hosts. They infect according to Holmes, all the viruses are included in a single order. सारे viruses को क्या किया? एक single order क्या कर दिया? रख दिया. And this order is known as order virales.
इसको क्या नाम दे दिया, वायरल्स नाम दे दिया. एंड वायरल्स वर सब डिवाइडेड इनटू थ्री टाइप्स. द फर्स्ट वन इज नोन एज पैडिनी, द सेकेंड वन इज नोन एज फाइटोफैडिनी, एंड द थर्ड वन इज नोन एज जूफैडिनी. फैडिनी आर द वायरसेस विच इन्फेक्ट ओनली बैक्टीरिया. ये केवल किसको इन्फेक्ट करते हैं, बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करते हैं. फाइटोफैडिनी इंक्लूड्स दोज वायरसेस विच इन्फेक्ट ओनली प्लांट्स, दे इन्फेक्ट ओनली प्लांट्स. एंड द लास्ट वन इज जूफैडिनी इन विच वायरस इन्फेक्ट ओनली एनिमल्स. सो अकॉर्डिंग टू होम्स देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ वायरसेस ऑन द बेसिस ऑफ देयर होस्ट रेंज. द फर्स्ट वन इज नोन एज पैडिनी विच इंक्लूड्स दोज वायरसेस विच इन्फेक्ट बैक्टीरिया. फाइटोफैडिनी those viruses which infect only plants, and the last one is zoofagy in which only animals are infected by the virus. Since viruses are very different from cellular organisms and it is difficult to classify them into typical taxonomic categories. To virus ko typical taxonomic groups या कैटेगरीज में नहीं बांटा गया. कहने का मतलब है कि जैसे फाइलम, क्लास, जीनस, स्पीशीज, इस तरह की बातें वायरस को लेकर के नहीं आई, यानी कि टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज में इनको नहीं बांटा गया. एंड अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल कमिटी ऑन टैक्सोनॉमी ऑफ वायरसेस, ये कमिटी थी जिसका नाम है इंटरनेशनल कमिटी ऑन टैक्सोनॉमी ऑफ वायरसेस, इन शॉर्ट इसे कहते हैं ICTV, इंटरनेशनल कमिटी ऑन टैक्सोनॉमी ऑफ वायरसेस. इसमें बताया गया कि जो फैमिली टैक्सोनॉमिक कैटेगरी होती है वो वायरस के केस में सबसे हाईएस्ट कैटेगरी होती है. सो फैमिली इज द हाईएस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी फॉर वायरसेस. नाउ आफ्टर दिस द आरएनए वायरसेस, RNA viruses are of two types. The first one is single-stranded. You can write like this, single-stranded RNA. And the another type is double-stranded. Double-stranded को हम लोग ऐसे लिखते हैं DS. तो RNA वायरस को फिर से दो पार्ट में बांट दिया गया है, सिंगल स्ट्रैंडेड RNA और डबल स्ट्रैंडेड RNA. अब ये जो सिंगल स्ट्रैंडेड RNA थे इसको भी फर्दर डिवाइड कर दिया गया टू टाइप्स में. पहला था पॉजिटिव सेंस RNA और दूसरा है नेगेटिव सेंस आरएनए. सो दीज आर द मेजर टाइप्स ऑफ सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए, पॉजिटिव सेंस आरएनए और नेगेटिव सेंस आरएनए. पॉजिटिव सेंस आरएनए में क्या होता है कि जो आरएनए होता है इट डायरेक्टली एक्ट्स एज mRNA. ये क्या करता है, mRNA की तरह एक्ट करने लगता है
and can be translated by the host ribosome. कहने का मतलब है कि जो पॉजिटिव सेंस आरएनए होता है वो आरएनए डायरेक्टली एक्ट्स एज एमआरएनए एंड इट कैन इजीली बी नाउ ट्रांसलेटेड बाय द होस्ट राइबोसोम्स. नाउ कम टू द नेगेटिव सेंस आरएनए. जब ट्रांसक्रिप्शन होता है तो यहां पर जो आरएनए होता है इट एक्ट्स एज टेम्पलेट. ये डायरेक्टली एमआरएनए की तरह काम नहीं करता है बल्कि ये क्या बनाता है, ये टेम्पलेट बनाता है ड्यूरिंग ट्रांसक्रिप्शन. और जब ट्रांसक्रिप्शन होता है तो यहां पर फॉर्मेशन होता है एक कॉम्प्लीमेंट्री प्लस सेल्स एमआरएनए. और फिर इसका क्या होगा, ट्रांसलेशन होगा इनटू द मतलब कि बाकी सारे प्रोसेस इसी की तरह है. एक बार फिर से हम समझ लेते हैं, पॉजिटिव सेंस आरएनए वो आरएनए होता है जो कि डायरेक्टली एक्ट्स एज एमआरएनए एंड इट फाइनली कन्वर्टेड इनटू एमआरएनए क्या बनाएगा, प्रोटीन बनाएगा बाय द प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेशन. नेगेटिव सेंस आरएनए में क्या होगा, जो आरएनए होता है वो क्या बनाता है, टेम्पलेट की तरह एक्ट करता है. और जब ये टेम्पलेट बनता है तो उसी टेम्पलेट पर क्या बनता है, कॉम्प्लीमेंट्री प्लस सेल्स एमआरएनए यहां पर क्या होता है, बन जाता है. और उसके बाद क्या होता है, ट्रांसलेशन का प्रोसेस होता है. आरएनए वायरसेस कैन बी डिस्टिंग्विश्ड बाय वन अनदर बाय लेयर. क्या क्या चीजें होती हैं आरएनए वायरस को हम लोग कैसे डिफरेंशिएट करते हैं. पहला जो कंटेंट है वो है न्यूक्लिएसिड का कंटेंट, जिसकी मदद से हम लोग आरएनए वायरस को क्या कर सकते हैं, डिफरेंशिएट करते हैं. दूसरा है कैप्सिड का शेप कैसा है, कैप्सिड के शेप के बेसिस पर भी हम लोग आरएनए वायरस को डिफरेंशिएट करते हैं. और दूसरा है प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ एनवेलप. एनवेलप प्रेजेंट है या एब्सेंट है, इट इज आल्सो अ मेजर रीजन टू डिफरेंशिएट अमंग आरएनए वायरसेस. नाउ वी विल टॉक अबाउट डबल स्ट्रैंडेड डीएनए. LHT system.
एक्चुअली यहाँ से आपका क्लासिफिकेशन वाला पार्ट स्टार्ट हो रहा है, लेकिन चूंकि एलएसटी सिस्टम जब आप पढ़ेंगे तो उसमें बहुत सारे टर्म्स आएंगे, जैसे कि होस्ट रेंज कितने टाइप का है, या फिर पॉजिटिव सेंस आरएनए क्या है, नेगेटिव सेंस आरएनए क्या है, इसी वजह से आप लोगों को पूरा पढ़ाना पड़ा। तो अकॉर्डिंग टू लॉ ऑनली एंड टॉर्नियर दे प्रपोज अ सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन विच इज नोन एज एलएसटी सिस्टम एंड इट वॉज एक्सेप्टेड बाई दिस सिस्टम वॉज एक्सेप्टेड बाई इंटरनेशनल कमिटी फॉर वायरलेस नॉमेनक्लेचर, इंटरनेशनल कमिटी फॉर वायरलेस नॉमेनक्लेचर, वहां से इट इज वाइडली एक्सेप्टेड एंड ये हुआ था 1966 में। Now after this we will talk about the different criteria on which the LHT system is based. So there are so many characters. So there are so many parameters, or you can say the features on which the LHT system is based. We will write one by one. The first criteria on which the system is based is the type of nucleic acid. Here
क्लासिफिकेशन ऑफ आरएनए वायरसेस। सबसे पहले हम लोग आरएनए वायरसेस का क्लासिफिकेशन देखेंगे और इसके बाद हम लोग डीएनए वायरसेस का क्लासिफिकेशन देखेंगे। तो क्लासिफिकेशन ऑफ वायरसेस करने के लिए आप अपनी कॉपी के पेज को चार पार्ट में डिवाइड कर दीजिए। फर्स्ट क्राइटेरिया में लिखिए, आपको भी पहले बता चुके हैं कि फैमिली इज द हाईएस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी फैमिली। द सेकेंड क्राइटेरिया इज साइज, साइज भी होगा एलएन में। साइज के बाद वी विल राइट द एग्जाम्पल, और एग्जाम्पल के बाद हम लोग लिखेंगे इन्फेक्शन और डिजीज। इन्फेक्शन या उससे होने वाले डिजीज के बारे में। तो फैमिली में जो फर्स्ट पार्ट है वो है ह्यूमन एंड एनिमल वायरसेस। ये फर्स्ट पार्ट है आपका ह्यूमन एंड एनिमल वायरसेस, और इसमें भी चूंकि आरएनए वायरसेस को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया, प्लस सेंस आरएनए और माइनस सेंस आरएनए। तो पहले वी विल टॉक अबाउट द प्लस सेंस वायरस। प्लस सेंस आरएनए वायरस, प्लस सेंस आरएनए वायरस में जो पहली फैमिली है उसका नाम है पिकोर्ना विरिडी। पिकोर्ना विरिडी, पिकोर्ना विरिडी हैज द साइज फ्रॉम 8 to 30 नैनोमीटर। देयर साइज रेंज इज 8 to 30 एंड द एग्जाम्पल्स आर राइनोवायरस, राइनोवायरस एंड द एग्जाम्पल इज हेपेटोवायरस। द इन्फेक्शन ऑफ डिजीजेस कास्ट बाय राइनोवायरस इज कॉमन कोल्ड। Now the next family is Toba Viridi. Toba Viridi, it has the size range from 40 to 90 mm size here, and example is rubella virus. Example is rubella virus, and the infection or disease caused by rubella virus is, इसे कहते हैं, normally इसे हम लोग rubella ही कहते हैं, या तो फिर we can also call it as German measles, नाम सुना होगा आपने। German measles. So after Toba Viridi, the next one is Retroviridi. Retroviridi, Retroviridi has the size of approximately 100 nanometer. आप देख रहे हैं साइज धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, एंड द एग्जाम्पल इज नन अदर देन HIV, जिसके बारे में आप लोगों ने पहले भी BSc में भी डिटेल में पढ़ चुका है, एंड द इन्फेक्शन इज known as AIDS. So that's about plus sense RNA. Now after plus sense RNA, the second one is negative sense RNA virus. Negative sense RNA includes the family Paramyxoviridae.
पैरा मिक्सो विरिडी. पैरा मिक्सो विरिडी हैज द साइज रेंज फ्रॉम 150 to 200 एंड द एग्जाम्पल इज मोरबिली वायरस. मोरबिली वायरस द इन्फेक्शन और डिजीज क्लास बाय मोरबिली वायरस इज मीजल्स. सो आफ्टर मीजल्स the next one is rhabdomyolysis. Rhabdomyolysis has the same size range 70 to 180 and the example is Lyme virus. Lyme virus causes rabies. It causes rabies. Rabies. So after rhabdomyolysis, the next one is orthomyxoviridae. Orthomyxoviridae. It has the size range from 100 to 200. And the example is influenza virus. Very common virus. Influenza virus which cause influenza A and B. It causes influenza A and B. Now these ये तो हम लोग पढ़ रहे थे सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए के बारे में जो कि डिवाइडेड था प्लस सेंस आरएनए और माइनस सेंस आरएनए. नाउ वी विल टॉक अबाउट डबल स्टैंडर्ड आरएनए वायरस. यहाँ पर आप एक सेपरेशन लाइन लगा दीजिए. उसके बाद देखिए यहाँ पर डबल स्टैंडर्ड आरएनए वायरस. डबल स्टैंडर्ड आरएनए वायरस इंक्लूड Rhabdomyolysis has the size range of approximately 70 nanometer and the example is rotavirus. Example is rotavirus and it causes respiratory and gastrointestinal infection. It causes respiratory and gastrointestinal infection. Now we will talk about plus sense RNA virus. छोटी सी प्लस सेंस आरएनए वायरस. प्लस सेंस आरएनए वायरस इंक्लूड्स द फैमिली कोरोना विरिडी. कोरोना विरिडी हैज द साइज 25 नैनोमीटर. 25 नैनोमीटर एंड द एग्जाम्पल इज कोरोना वायरस. And it causes avian bronchitis. Avian bronchitis and COVID. इसके बारे में आप लोग भी डिटेल में जान रहे हैं. अभी भी कोरोना वायरस से बैड इफेक्ट आ रहे हैं. सो प्लीज वेयर मास्क and wash your hands properly with the sanitizer. तो कोरोना वायरस के साथ ही हम लोगों ने पढ़ लिया एनिमल
वायरसेस के बारे में। एनिमल या ह्यूमन आपका है, ह्यूमन एंड एनिमल वायरस वाली कैटेगरी वी हैव कंप्लीटेड। नाउ कम टू द प्लांट वायरस फैमिलीज। यहाँ पर एक सेपरेशन लाइन बनाएंगे और यहां आप लिखेंगे प्लांट वायरस फैमिलीज। प्लांट वायरस फैमिलीज इंक्लूड, इसमें भी क्या होगा, प्लस सेंस आरएनए होगा और माइनस सेंस होगा। पहले हम पढ़ेंगे प्लस सेंस आरएनए के बारे में। इट इंक्लूड्स टोबैको विरिडी, टोबैको विरिडी, टोबैको विरिडी हैज द साइज 15 × 1300 नैनोमीटर, 300 नैनोमीटर साइज रेंज। एंड इट इंक्लूड्स टीएमपी, टीएमपी आप लोगों ने बीएससी में बहुत अच्छे से पढ़ा है, टोबैको मोज़ेक वायरस, जो कि टोबैको प्लांट को क्या करता है, इन्फेक्ट करता है। एंड इट कॉजेस क्या कॉज करता है, नाम लिखिए टोबैको मोज़ेक डिजीज, टोबैको मोज़ेक डिजीज। नाउ नेक्स्ट फैमिली इज क्यूक्यूमोविरिडी, क्यूक्यूमोविरिडी, क्यूक्यूमोविरिडी कॉजेस क्यूक्यूमर मोज़ेक, क्यूक्यूमर मोज़ेक डिजीज। एंड द वायरस नेम इज Yes, of course. CMV, cucumber mosaic viruses have the size approximately 30 nanometer. After plus sense RNA virus, we will talk about negative sense RNA virus, and it includes the family Toscoviridae. It includes Toscoviridae has the size approximately 90 nanometer in size, and the virus name is Toscovirus. Toscovirus is a very common disease which infects tomato plant and causes the disease Tomato spotted wilt. Tomato spotted wilt disease cause करता है Toscovirus. The next one is Rhabdoviridae. Rhabdoviridae has the size range of 70 × 170 nanometer. The example includes rhabdovirus. Rhabdovirus animal वाली category में भी आ चुका है. Rhabdovirus causes the disease known as lectus necrotic yellow. Lectus necrotic yellow disease. The next one is double stranded RNA virus. ये तो हम लोग single stranded RNA के बारे में अभी पढ़ रहे थे, अब हम लोग बात करेंगे double stranded RNA virus. And it includes only one family which is known as phytoviridae. Phytoviridae. Phytoviridae has the size 80 nanometer, and the name of virus is phytoviridae. Phytoviridae causes the disease known as Wundt tumor disease. Wundt tumor disease.
ऑफ आरएनए. नाउ अब हम लोग पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ डीएनए वायरसेस. तो क्लासिफिकेशन ऑफ आरएनए वायरस हम लोगों ने पढ़ लिया. नाउ हम लोग पढ़ेंगे क्या क्लासिफिकेशन ऑफ डीएनए वायरसेस. डीएनए वायरस के क्लासिफिकेशन के लिए भी हम लोग बिल्कुल पहले की तरह क्या बना लेंगे, चार्ट बना लेंगे. और उसमें भी दो कैटेगरी है. पहली कैटेगरी है Baculovirus
एंड इट कॉजेस पॉलीहेड्रोसिस। इसको यहां लिख रहे हैं पॉलीहेड्रोसिस। द नेक्स्ट फैमिली इज हिपैग्मा विरिडी। Hypagma viridi has the size range of 40 into 45 nanometer. 40 into 45 nanometer includes a very dangerous virus, which is known as hepatitis B virus, and it causes none other than hepatitis B. हेपेटाइटिस बी कॉज करता है हेपेटाइटिस वायरस, जो कि बिलोंग करता है हिपैग्मा विरिडी फैमिली को। नाउ वी विल टॉक अबाउट सम प्लांट वायरस फैमिली। एनिमल वायरस फैमिली हम लोगों ने, ह्यूमन वायरस पढ़ लिया। नाउ कम टू द प्लांट वायरस फैमिली विच इंक्लूड्स डबल स्ट्रैंडेड लीनियर डीएनए। डबल स्ट्रैंडेड लीनियर डीएनए which includes two family, polymorphity having the size range, polymorphity includes the single stranded circular DNA एक्चुअली प्लांट वायरस की जो फैमिली इट इज डिवाइडेड इनटू डबल स्ट्रैंडेड लीनियर डीएनए और सिंगल स्ट्रैंडेड सर्कुलर डीएनए। तो पॉलीमोरिटी इंक्लूड्स कॉलिमो वायरस। हैविंग द साइज रेंज ऑफ अबाउट 50 नैनोमीटर, द डिजीज नेम इज कॉलीफ्लावर मोज़ेक वायरस। कॉलीफ्लावर मोज़ेक डिजीज, कॉलीफ्लावर मोज़ेक डिजीज। द सेकेंड वन इज जेमिनी विरिडी। ये बिलोंग करता है सिंगल स्ट्रैंडेड सर्कुलर डीएनए को। जेमिनी विरिडी हैज द साइज रेंज ऑफ 18 into 30 नैनोमीटर। इट इंक्लूड्स द एग्जाम्पल जेमिनी वायरस। जेमिनी वायरस एंड इट कॉजेस मेज स्ट्रीट डिजीज। मेज स्ट्रीट डिजीज। सो दैट्स ऑल अबाउट द क्लासिफिकेशन ऑफ वायरस। इट इज अ वेरी वास्ट टॉपिक। इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल मीट विद अ न्यू टॉपिक। टिल देन थैंक यू। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और वीडियो अगर पसंद आ जाए तो लाइक कर दीजिएगा।